मिट्टू चल तेरे दोस्तों खाना देते हैं। सो रहा है, चलेगा कि नहीं? आजा आजा चल तेरे दोस्तों खाना देते हो क्या? आजा आजा। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जैसे चिड़ियों की आवाज़ आ रही है, चलिए फिर खाना लेके आ जाए उनके लिए। अच्छा वाले दोस्तों, पानी है तो दाना तो रखा ही हुआ है। किसे ढूंढ रहे हैं मिट्टू को? ये रहा मिट्टू। चल मिट्टू, दोस्तों छत पे आ गए हैं, चलिए फिर खाना बदल दिया जाए, है ना। आज छत साफ हो गया, आज चना नहीं मिलेगा खाने को इनको। देख रहे हैं दोस्तों कितनी तेज़ धूप पड़ रही है। गेहूँ कटने वाला सीजन एक हफ्ते के अंदर कटना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए खाना पूरा खत्म है, पानी चेंज कर देते हैं। दाना है अभी तो खाना चेंज कर दिया, पानी भी चेंज कर दिया दोस्तों। दाना रखा हुआ है, इसको आज शाम को चेंज कर देंगे ना। किसे ढूंढ रहे मिट्टू को? तो ये रहा आपका प्यारा मिट्टू दोस्तों। मिट्टू बोल रहा है कि प्लीज़ मेरे साथियों के लिए पानी रखिए दोस्तों, बहुत गर्मी पड़ने वाली है इस बार, है ना बेटा। चलिए ठीक है दोस्तों, ओके बाय।